दोनों टीमों को मोहम्मद नवाज शरीफ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ऑफ मुल्तान की तरफ से वेलकम। वेलकम, जोरदार तालियां। जीतने की खुशी हासिल करना, हार को बर्दाश्त करना, ये सारे स्पोर्ट्स के जो है ना ये पॉजिटिव एंगेजमेंट के तरीकेकार है, अपने आप को हेल्दी रखने के और काम को हेल्दी रखने के तरीकेकार है। जो भी उसको रीच आउट करना चाहता है उसके लिए आए खेलने और अपनी जो एनर्जी है उसको पॉजिटिव मोहम्मद नवाज शरीफ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ऑफ मुल्तान ने स्कोर और जीता रहा है और मैन ऑफ द मैच है नुमान खाने वाल लायक इमरान चावन साहब मेरा सोना जिला नदीम भुट्टा साहब मोइनुद्दीन साहब सुल्तान MBA टीम उसामा दुरानी जोरदार तालियां मुल्तान की टीम के लिए। इनकी सरबराही टीम ने बहुत अच्छा खेल पेश किया। डॉक्टर अदनान एंड हिज टीम पुलिस का मान था कि फाइनल मैच विन किया और पहली पोजीशन हासिल की। मोहम्मद नवाज शरीफ एग्रीकल्चर यूनिवर्सिटी ऑफ मुल्तान। खास ये थी कि और मैंने ये रिक्वेस्ट की थी कि ये बॉल हमेशा मुझे उछलती नजर आनी चाहिए, ये जमीन पे पड़ी हुई ना हो। तो क्लैपिंग है।